end is so near. All of this shit going on, the news are strong. One shot to the head and I'm gone. I'm losing it. वेलकम ओवर यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स आज की वीडियो बहुत खास है। फ्रेंड्स आज होने वाला है हमारा सोनी SRS XB10 का साउंड टेस्ट। फ्रेंड्स इससे पहले मैंने आपको इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो दे दी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में अनबॉक्सिंग वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। और फ्रेंड्स मैंने सोनी का एक और ब्लूटूथ स्पीकर की अनबॉक्सिंग डाली हुई है, उसका भी मैं आपको मॉडल नंबर बता देता हूँ। फ्रेंड्स उसका मॉडल नंबर है सोनी SRS XB21। सो फ्रेंड्स अगर आपको इसकी भी वीडियो देखनी होगी तो मैं इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो का लिंक भी दे दूंगा। और फ्रेंड्स मैंने इसका साउंड टेस्ट भी करा हुआ है, तो वाली वीडियो भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, सो आप देख लीजिएगा। फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम SRS XB10 का साउंड टेस्ट करने जा रहे हैं, देखेंगे कि कितना बढ़िया इसका साउंड है। सो प्लीज आप अपने हेडफोन्स का यूज करिएगा, तभी आपको क्वालिटी का पता लग पाएगा। सो फ्रेंड्स वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। सो फ्रेंड्स देख लीजिए, ये है हमारा सोनी SRS XB10 ब्लूटूथ स्पीकर। फ्रेंड्स ये सोनी की तरफ से सबसे बजट में आने वाला ब्लूटूथ स्पीकर है। फ्रेंड्स इसके बारे में मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ, इसके फीचर्स के बारे में। फ्रेंड्स इस पर हमें ऑक्स की कनेक्टिविटी मिल जाती है, ब्लूटूथ का सपोर्ट मिल जाता है और NFC का भी सपोर्ट मिल जाता है, वन टच कनेक्टिविटी। और फ्रेंड्स ये इसकी जो बॉडी है वो पूरी रबर मटेरियल की बनी हुई है, जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया है, आप देख लीजिए। और जो इसका साइज़ है वो बहुत ही कॉम्पैक्ट है। और फ्रेंड्स इस पर हमें IP67 की रेटिंग भी मिल जाती है। और बैटरी परफॉर्मेंस की भी अगर हम बात करें तो वो इस ब्लूटूथ स्पीकर का काफ़ी सही है। तो अब अपने साउंड टेस्ट को स्टार्ट कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स प्लीज़ आप अपने हेडफोन्स का यूज़ करिए। सो फ्रेंड्स देख लीजिए, हम पावर ऑन कर रहे हैं ब्लूटूथ स्पीकर की। देख लीजिए थोड़ी सी लाइट हमें दिख रही है, बट अब कैमरे में दिख पा रही है या नहीं दिख पा रही है वो देखिएगा आप और मुझे कमेंट करके बताइएगा। वैसे इसकी लाइट जो है वो काफ़ी हल्की जलती है, ब्लिंक करती है वैसे। अब देख लीजिए हम अपने फ़ोन को पेयर कर रहे हैं और वो हमारा कनेक्ट हो गया है। सो फ्रेंड्स प्लीज़ आप अपने हेडफोन्स का यूज़ करिएगा, तभी आपको क्वालिटी का पता लग पाएगा। Truth in that stab in my back, it will knock me off track. No, too many things have been building, been hard to deal with. I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong. One shot to the head and I'm gone. I'm losing control, but I can't let it go, cause I'm trying to get more. And I've been in the moment, I've been in the zone, and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call. I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining, getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping it real, I've been doing what I feel. I've been out here trying to kill every beat, I know I will. Everything I'm working on, every night another song. They've been quiet all alone. Yes, I keep my foot on the gas, ayy. I know I'm never gonna crash, I know I'm never gonna crash, ayy. Everyone making excuses, I've been busy making music. They just wanna see me fall off, know that I'm never gonna lose it. Got addicted to the chase now, people saying that I changed now. Know that I'm never gonna stand still, I'm treating the game like a race now. They really been carefully watching me, they treated me like I was calories, but really they can't get enough of me. They treated me like I'm a salary, they're bringing me wrong decisions led to sacrifice. A blessing in disguise got me working overtime. Now I'm on top like LeBron. I'm ripping the beats. I'm becoming the beats and they smelling defeat when they come for me. Everyone looking around and they wondering how did these blessings all come to me. Started recording in bedrooms and now I've been turning my name to a company. They copy. Free to take a lead. Oh, I am a believer. Oh, from beneath my feet, but I don't flee cause I believe. I'll stay down to the ground. Stay down to the ground. Stay down to the ground. Ground, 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 ground. Stay down to the dancing, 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 dancing. You got me singing.
सो फ्रेंड्स कैसी लगी वीडियो बताएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। अगर फ्रेंड्स आपका कोई डाउट होता है तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं आपको उसका आंसर कर दूंगा। अब फ्रेंड्स अगर बात करूं मैं अपने एक्सपीरियंस की, फ्रेंड्स प्रोडक्ट काफी सही है। मतलब आपको अगर साउंड क्वालिटी मीडियम चाहिए तब आपके लिए काफ़ी बढ़िया है। अगर आपको एक ब्लूटूथ स्पीकर में बेस वाला चाहिए, ब्लूटूथ स्पीकर या लाउडनेस वाला चाहिए, तो आप उतना एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते हैं इससे, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें उतना पावरफुल साउंड आपको नहीं मिलेगा। बट हाँ, एक डिसेंट साउंड आपको जरूर इस पर मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स अगर मैं खूबियाँ की बात करूँ तो इसमें खूबियाँ दो तो बहुत ही अमेजिंग है। पहली तो इसकी फ्रेंड्स बैटरी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। अभी मैंने मतलब एग्जैक्ट में टेस्ट नहीं करी है, बट मैं आपको इतना कह सकता हूँ कि इसका बैटरी बैकअप आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिलेगा। और दूसरा ये IP67 की रेटिंग के साथ हमें मिलता है देखने को, तो इससे क्या है फ्रेंड्स, ये वाटर और डस्ट रेजिस्टेंट हो जाता है। सो अगर आप बारिश में भी इसे यूज़ करेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, बट आपको उसके लिए इसके जो सारे पोर्ट्स हैं उसको कवर करके रखना होगा। फ्रेंड्स यही सारी खूबियाँ हैं इसमें। अगर आपको बैटरी बैकअप वाला चाहिए और वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंट चाहिए, प्लस फ्रेंड्स ये काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट है, आपकी पॉकेट में भी ये इजीली आ जाएगा। तो कुछ खूबियां हैं। और साउंड क्वालिटी की अगर हम बात करते हैं तो वो एक डिसेंट है। सो यही है। अभी हमारे चैनल्स में काफ़ी सारे ब्लूटूथ स्पीकर की अनबॉक्सिंग्स आने वाली है। FND की हम दिखाएंगे आपको। FND में तो फ्रेंड्स बहुत ही अमेजिंग है। तो फ्रेंड्स फटाफट से हम सारे ब्लूटूथ स्पीकर भी कवर करके आपको दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फ्रेंड्स प्लीज हमें आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा, जो भी वीडियोस आनी होती है वहां पर हम पहले ही अपडेट कर देते हैं। सो फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।